अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है बिलाल। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आज हमारे पास एक बाइक आया है। इसकी डैमी चैन जो है वो बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रही थी। तो इन भाइयों का कहना है कि इन्होंने कुछ दिन पहले ही जो है वो हेड सिलेंडर का काम करवाया था। तो डैमी चैन भी नहीं डलवाई थी, लेकिन फिर कुछ अर्सा चलने के बाद जो है वो आवाज़ कर गई है। तो इसका जो कनेक्टिंग रॉड है वो भी आवाज़ कर रहा है। तो हमने जब चेक किया तो इसका ऑयल पंप भी जो है वो काम नहीं कर रहा। तो मैग्नेट हम इसको हम जल्दी से अब खोल लेते हैं। तो मैग्नेट को हम टॉप पे करेंगे। तो मैग्नेट जो है वो टॉप करने के बाद हमने ये जो 3 बोल्ट होते हैं, ये 8 एमएम के जो इसके बोल्ट भी खोल लेने हैं। तो जो स्प्रॉकेट का जो डार्ट है वो हेड के डार्ट के सामने बिल्कुल आना चाहिए। मैग्नेट जो है वो 2 टाइम जो है वो टॉप पे आता है। जो टी होती है मैग्नेट की बनी हुई होती है, ये 2 दफ़ा जो है ये इस जगह डार्ट के ऊपर आती है। यानी कि एक दफ़ा पिस्टन जो है वो पीछे वाले टॉप पे होता है, सिलेंडर के जो सिलेंडर का जो एंड होता है उधर होता है। तो जो टी होती है मैग्नेट की वो इंजन के जो डार्ट होता है उधर होती है। जब मैग्नेट दूसरी दफ़ा घूम के आगे आता है तो जो पिस्टन होता है वो गैस्केट जहाँ होता है हेड और सिलेंडर का जो गैस्केट लगा होता है इधर आ जाता है, जो तो ये टॉप पे आ जाता है। तो उस वक्त जो है वो कैम और रॉकर वगैरह जो है वो ये फ्री हो जाते हैं। अगर ये डांसिंग पोजीशन पे होंगे तो आप समझ लें कि ये टॉप पे नहीं है। तो इसका जो बड़ा रूलर का जो बोल्ट है वो खोलने के बाद हम इसका मैग्नेट खोल लेंगे। तो ये शिकंजा आपने अच्छे तरीके से इसको बिठा लेना है। बाज़ औक़ात ये है कि मैग्नेट तो इसके अंदर शिकंजा तो फँसा लेते हैं, लेकिन वो सही तरीके से बैठता नहीं है। तो जब हम ज़ोर लगाते हैं स्पिनर की मदद से तो वो इसका जो गुट का कॉइल होती है या दूसरी जो इसकी लाइट्स की जो कॉइल होती हैं चार्जिंग वाली वो टूट जाती हैं। तो एहतियात के साथ इसको खोलना चाहिए। तो टी रॉड की मदद से हम इसका जो 14 नंबर का बोल्ट है वो खोल लेंगे। अगर आपके पास मैग्नेट पुलर है तो आप उसकी मदद से इसको निकाल लें, वरना आप इस तरह भी आप निकाल सकती हैं। अगर एक जो पेचकस है वो आप इधर लगा के अगर पीछे की तरफ आप पुल पुश करेंगे, ऊपर से आप हैमर की मदद से इसको पंच करेंगे तो ये आराम से बाहर आ जाएगा। तो ये बाहर आ गया, लेकिन ये रॉड जो इसका बैगन रॉड है वो उसको छोड़ नहीं रहा वेट को। तो हम इसको पुलर की मदद से इसको थोड़ा सा टाइट करेंगे। इसकी उल्टी चूड़ी होती है दोस्तों, 22 नंबर की जो की होती है, आप उस इसकी मदद से इसको थोड़ा सा टाइट करेंगे। 22 नंबर की की के साथ अगर इसको थोड़ा सा आप टाइट करेंगे तो पीछे जो बोल्ट 17 का जो बोर्ड लगा हुआ है, आप इसको थोड़ा सा राइट साइड की तरफ आप इसको घुमाएंगे तो ये आराम से बाहर आ जाएगा। तो इसके बाद हम मैग्नेट प्लेट जो होती है वो हम खोल लेंगे। इधर 10 का बोल्ट लगा हुआ है। वैसे तो इसके पेच लगे हुए होते हैं। तो इधर आगे इंजन के अंदर जो इसकी चूड़ियाँ होती हैं वो इसकी डैमेज हुई हुई हैं, जिसकी वजह से इस इधर 10 नंबर का जो बोर्ड लगाया हुआ है तो नीचे वही पेच लगा हुआ है। वो इसको हल्की सी आप चोट लगाएंगे तो ये भी बआसानी खुल जाता है। तो आप पेचकस की मदद से इसको हल्की सी बाहर की तरफ अगर टेक देंगे तो ये ऑटोमेटिकली प्लेट जो है वो बाहर आ जाएगी। जैसा कि आप देख रहे हैं कि इसका जो अटेंशनल रॉड है वो भी इसका काम नहीं कर रहा, उसके अंदर ऑयल है ही नहीं। जब इसके अंदर ऑयल आता है तो ये अपना प्रेशर जो है वो बना के रखता है, दबा के रखता है टेमी चैन को, ताकि ये आवाज़ ना आए टेमी चैन की। तो रूलर जो है, छोटा रूलर जो है वो बाहर नहीं आ रहा, तो हम इसका टेंशन रॉड खोल लेंगे।
टेंशनल रॉड जो है वो अच्छी तरीके से चेक कर लेंगे, कहीं ये लीक तो नहीं है, प्रेशर लीक ना हो रहा हो। तो टेंशनल रॉड बिल्कुल ठीक है। तो अब इसकी हम टेमी चैन जो है वो बाहर निकाल लेंगे। टेमी चैन को जैसे ही आप हल्का सा जोर लगाएंगे तो इसका बड़ा जो रूलर कोट है वो तो बाहर आ जाएगा। तो पेच की मदद से हम इसको जोर लगा के बाहर की तरफ खींचेंगे तो ये आराम से बाहर आ जाएगा। तो जो इसकी ऑयल पंप की गरारी होती है वो खुल के तो बाहर नहीं निकलती, उसका जो बोल्ट होता है वो बिल्कुल टाइट हो जाता है, तो इसको तोड़ के बाहर निकालना पड़ता है, वैसे ये बाहर नहीं निकलती। तो आप एक वाले जो पेचकस होता है आप उसकी मदद से इसको थोड़ा सा पंच करते जाएंगे चारों साइडों से, तो ये आराम से टूट जाएगी। तो एक जगह से आप इसको बाहर की तरफ जो है वो पुश करेंगे तो ये पुल करेंगे तो ये निकल आएगी बाहर। इसकी जो ऑयल पंप की जो गरारी है वो बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। अब इस तरह जैसे ही इसको बाहर की तरफ आप इसको ज़ोर लगाएंगे तो ये आराम से बाहर निकल आएगी। तो ये देखें, जैसे कि आप देख रहे हैं कि ये हम बाहर आ गई है। तो प्लास की मदद से आप जो इसका जो रॉड है उसको बाहर की तरफ अगर जो खींचेंगे तो ये आराम से बाहर आ जाएगी। तो इसका जो स्प्रॉकेट की जो हमने तोड़ी हुई थी, इसकी जो अंदर वाली जो चूड़ी होती है, बोल्ट लगा होता है, वो अपने प्लास की मदद से इसको खोल लेना है। तो उसके बाद हम इसके अंदर अब नई क्रोनली फान की जो है वो ऑयल पंप की गरारी हम इसके अंदर इंस्टॉल करेंगे। तो जो जिसके ऊपर क्रोनली फान लिखा हुआ है वो साइड आपने अंदर वाली साइड पे करनी है, बाहर वाली साइड पे अगर करेंगे तो जब बाइक स्टार्ट होगा तो ये काम करना छोड़ देगा, ऑयल पंप यानी कि काम नहीं करेगा। स्प्रॉकेट जो है वो बाहर की तरफ आ जाएगी, अंदर की चले चले जाएगी। टेमी चैन जो है वो बाहर की तरफ इसके ऊपर घूमना शुरू कर देगी, कभी इसके ऊपर आ जाएगी कभी नीचे उतर जाएगी। तो ये ऑयल पंप ठीक से काम नहीं करेगा, जो पिस्टन है वो साइड में आ जाएगा। जैसे कह देंगे इंजन सीज हो गया, तो वो इसी तरीके से वो हो जाएगा। तो इसके जो है वो अगर आप राइट साइड की तरफ इसको घुमाएंगे स्प्रॉकेट तो ये खुद ऑटोमेटिकली ये टाइट होती जाएगी। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि स्प्रॉकेट तो टाइट हो गई है, लेकिन ऑयल पंप जो है वो काम अभी भी नहीं कर रहा, क्योंकि ऑयल पंप में या तो कचरा है जिसकी वजह से वो जो अंदर उसके जो छोटी सी स्प्रॉकेट लगी होती है, गरारियाँ होती हैं, वो काम नहीं कर रही, कचरा आ गया है। ये देखें कहीं भी जो कभी कभी जो है वो ठीक काम कर रही है, कभी जाम हो जाती है, यानी कि उसके अंदर ऑयल पंप जो है वो भी जिसका डैमेज हुआ पड़ा है अंदर से। तो हमें वो क्लच साइड भी हमें खोलनी पड़ेगी। आगे की तरफ ठीक मूव कर रही है, जब राइट साइड को मूव करवाते हैं तो ये मूव नहीं होती, जाम सी हो जाती है। तो इसका जो है वो बड़ा रूलर गोट हम फिट कर देंगे, उसके बाद जो है छोटा रूलर जो है वो फिट कर देंगे। फिर 10 mm का जो बोल्ट है बड़े रूलर वाला वो हम लगा देंगे। 10 mm की टी रॉड से हम इसको टाइट कर देंगे। बाज़ औक़ात ये जो है मैकेनिक्स हैं वो भूल भी जाते हैं, टाइट नहीं करते। तो ये देखें जैसे कि इसके मैग्नेट सील किट जो है वो भी बिल्कुल डैमेज हो चुकी है, वो भी ख़त्म है, तो वो भी हम इसमें न्यू इंस्टॉल कर देंगे। अगर ये सील जो है वो डालने के बाद भी अगर मैग्नेट प्लेट जो है वो इंजन के अंदर ढीली बैठ रही है, या तो आप प्लेट चेंज कर दें। अगर प्लेट नहीं चेंज करना चाहते, इतना बजट नहीं है, तो आप हल्का सा इसके ऊपर धागा जो है वो लगा दें। तो उसके बाद जो है वो जैसे ही आप इसके ऊपर सील लगाएंगे तो ये परफेक्ट बैठ जाएगी इसके अंदर। तो हल्की सी आपने सॉल्यूशन लगा के जो सेंटर वाली इसकी सील है वो भी आपने फिट कर देनी है। तो आपने इसको ऊपर से जो है सॉल्यूशन इसकी अच्छी तरीके से साफ़ कर लेनी है, ताकि ये गर्म होके अंदर इंजन के अंदर ना चली जाए,
अगर ये दोबारा इंजन के अंदर चली गई तो ऑयल पंप फिर से बंद हो जाएगा, फिर वो काम नहीं करेगा। तो इसका टेंशन रॉड को अच्छी तरीके से साफ़ करके इसको फिट कर देना है। तो इसको आपने थोड़ा सा स्प्रिंग को टाइट कर लेना है ताकि ये उसको दबाव में रखे टेंशन रॉड को। टेंशन रॉड जितनी टाइट होगी उतनी जो है वो टेमी चैन टाइट होगी, नॉइज़ नहीं आएगी, इसकी शोर नहीं आएगा टेमी चैन का। तो 14 mm का इसका बोल्ट लगा लेंगे। मैग्नेट को हम कर लेंगे टॉप पे। मैग्नेट का जो टी है वो इंजन के डॉट के सामने आना चाहिए। जैसा कि आप देख रहे हैं इंजन का जो डॉट है वो टी के बिल्कुल सामने है। और आगे वाली जो टेमी चैन की जो स्प्रॉकेट होती है केम की, वो उसका जो डॉट है वो भी हेड के डॉट के सामने बिल्कुल आना चाहिए। अगर एक भी उसका हाउस जो है, एक भी जो उसका टीथ है वो ऊपर या नीचे हो गया तो बाइक मिसिंग कभी भी नहीं छोड़ेगा। तो आया इसकी जो है, आप इसको एहतियात के साथ फिट करें, टाइमिंग आउट ना हो। बाज़ औक़ात ऐसे होता है कि एक कुछ मैकेनिक्स जो हैं वो इसको एहतियात नहीं करते, वो ऐसे ही फिट कर देते हैं। तो फिर या तो वाल टूट जाते हैं, टेढ़े हो जाती हैं, या जो पिस्टन है वो टूट जाता है आगे से, उसकी जो टॉप होती है वो टूट जाती है। वाल जैसे ही टक्कर खाता है पिस्टन के साथ, पिस्टन भी टूट जाता है, वाल भी टेढ़े हो जाते हैं। तो इसलिए आप कस्टमर का भी ख्याल करें और आप भी एहतियात करें कि क्योंकि अगर कोई कस्टमर आपके पास भरोसा करके आता है तो आपका हक बनता है कि आप उसको कोई चीज़ अगर बना के दे रहे हैं तो वो अच्छे तरीके से आप बना के दें, ताकि जो कस्टमर है वो आपकी गिला शिकवा ना करे आपके साथ। तो 8 mm के हम इसका बोल्ट ऐड कर लेंगे। इसका जो हम टैबलेट कवर है वो भी हम इसका ढीला कर लेंगे। इसके ऊपर आपने अच्छे तरीके से सॉल्यूशन लगा लेनी है ताकि लीकेज ना हो। अगर प्लेट ज़रा सी भी ढीली बैठी होगी तो जैसे ही जो बाइक गर्म होगा, हीट होगा, तो हल्का हल्का से जो है वो लीकेज होना शुरू हो जाएगी। एक दिन या 2 दिन चलेगी तो यहाँ से फिर लीकेज ज़्यादा होने स्टार्ट हो जाएगी। तो बेहतर है कि आप पहले से एहतियात के साथ काम करें। कुछ चंद पैसे बचाने की लालच में आप काम को बिगाड़ देते हैं, तो इससे आपकी भी गिला होती है, कस्टमर दोबारा आपके पास कभी भी नहीं आएगा। तो आप किसी भी चीज़ के साथ आप इसको हल्का हल्का इसको पंच करेंगे तो ये अपनी जगह पे बैठ जाएगी। उसके बाद इसके जो पेच हैं वो हमने टाइट कर देने हैं अच्छे तरीके से। अच्छे तरीके से टाइट करने के बाद जो है वो हमने हेड की जो गोल कवर है वो हम फिट करेंगे। ये जो स्प्रिंग है ये आपने थोड़ा सा इसको टाइट कर देना है ताकि ये ढीला ना हो। 14 mm का इसका बोल्ट होता है दोस्तों।
ये देखते दोस्तों, जो इसका जो डार्ट है टाइम स्प्रॉकेट का, वो हेड के डार्ट के सामने आना चाहिए बिल्कुल। थोड़ा सा भी ऊपर नीचे हो गया तो ये बाइक जो है मिसिंग करेगी, वाल जो हैं इसके वो टूट जाएंगे, डैमेज हो जाएंगे, मिसिंग भी करेगी, और जो इसका पेट्रोल है वो ज़्यादा खाने लग जाएगी, और स्मोक भी मारेगी, ब्लैक स्मोक जो है वो भी मारेगी। तो इसका 9 mm के भी किसी को बोल्ट लगे होते हैं, किसी को 8 mm के भी होते हैं। जो न्यू मॉडल है उसको 2 बोल्ट होते हैं 8 mm के, और जो ओल्ड मॉडल है, डाउन मॉडल है, उनको 3 बोल्ट लगे होते हैं। इसके गोल्ड कवर लगाने के बाद जो है इसका मैग्नेट हम अच्छे तरीके से जो है वो टाइट कर लेंगे। तो हम दूसरी तरफ साइड जाके इसका क्लच केस जो है वो खोल लेंगे, क्योंकि इसका जो ऑयल पंप है वो भी काम नहीं कर रहा, ऑयल पंप भी इसका काम नहीं कर रहा। तो इसलिए अब हम ये क्लच साइड जो है वो खोल के हम देखेंगे, क्योंकि ऑयल पंप जो है उसके अंदर भी बहुत ज़्यादा कचरा आया हुआ है, जिसकी वजह से ऑयल पंप जो है वो काम नहीं कर रहा था, स्प्रॉकेट भी डैमेज हो गई है। तो टेमी चैन जो है और कनेक्टिंग रॉड भी जो है वो भी इसकी आवाज़ कर रही थी। तो इसका जो क्लच का जो पुश होता है ना, पुशर भी बोलते हैं, तो कुछ लोग होते हैं वो उसको क्लच थ्रू भी बोलते हैं। तो वो उसका जो है वो भी बंद हुआ पड़ा है, जिस वजह से कनेक्टिंग रॉड को ऑयल नहीं मिला, वो लुब्रिकेशन नहीं मिली, तो वो आवाज़ करना स्टार्ट कर दी उसने।
तो जैसे कि आप देख रहे हैं ये साइलेंसर की वजह से वो बाहर नहीं निकल रहा, वैसे तो ये आराम से बाहर आ जाता है। जैसे ही आप क्लच बटन को प्रेस करेंगे तो ये जो क्लच साइड होती है ये खुद ऑटोमेटिकली बाहर आ जाती है। तो साइलेंसर खोलने के बाद इसका जो क्लच केस है वो हम बाहर निकाल लेंगे। तो इसके क्लच बॉक्स की जो 4 बोल्ट होते हैं, पेच होते हैं, वो हम खोल लेंगे। जैसे कि आप देख रहे हैं इसके अंदर बिल्कुल भी ऑयल नहीं आ रहा। तो इसका मतलब यही है कि इसका जो क्लच पुश है वो बिल्कुल बंद हुआ पड़ा है, वरना जैसे ही है ये इसके अंदर क्लच प्लेट्स के अंदर काफ़ी जो है वो ऑयल पड़ा हुआ होता है। तो ये बाइक चल के आई थी तो इसके अंदर जो है वो काफ़ी ऑयल होना चाहिए था, लेकिन इसके अंदर ऑयल है ही नहीं, ये खुश्क पड़ा है सारा। तो इसको इसका जो बोल्ट है वो हम खोल लेंगे। तो नट खोलने के बाद जो है वो इसका वाशल होती है कि इसके अंदर उसके ऊपर आउटसाइड लिखा होता है। तो आउटसाइड वाली जगह जो साइड होती है वो बाहर की तरफ होती है, तो जो प्लेन होती है वो अंदर वाली जानिब होती है। तो इसके अंदर एक लॉक भी होता है, वो लॉक भी अपने पेचकस की मदद से आपने बाहर निकाल लेना है, वरना ये क्लच बॉक्स जो है वो बाहर नहीं आएगा। तो क्लच बॉक्स जैसा कि आप देख रहे हैं क्लच बॉक्स बाहर आ गया है। तो अब इसका जो ऑयल पंप है हम वो खोल लेंगे। 3 इसके बोल्ट होते हैं दोस्तों। एक बोल्ट इसका बड़ा होता है जो सेंटर वाला होता है, जो ऊपर 2 होते हैं वो छोटे होते हैं। ये देखें दोस्तों ये बिल्कुल डैमेज हुआ पड़ा है, इसकी एक साइड वैसे ही टूट गई है। तो इसके अंदर देखें कि एक साइड पे जो है वो रबड़ नुमा कोई चीज़ है जो इसके अंदर फंसी हुई है, वो अंदर भी उसके कचरा है, जिसकी वजह से ऑयल पंप बंद हो गया है, डैमेज हो गया, टूट गया। उसकी जो एक कॉलर होती है वो ही टूट गई। ये सारा जो होता है ये टेमी चैन के या तो रूलर जो होते हैं वो घिस घिस के उस उनका कचरा जो है वो इंजन के अंदर आता है, या बाजू का जो होता है अटेंशनल रॉड की जो दाना रबड़ होता है वो इसके अंदर आ जाता है डैमेज हो के। तो ये देख रहे हैं इसके ऑयल पंप के अंदर कचरा फंसा हुआ है, गिरारी के अंदर जो अंदर छोटी सी गिरारी लगी होती है उसके अंदर जो है वो कचरा फंसा हुआ है। तो ये राइट साइड को नहीं घूम रहा, लेफ्ट साइड की तरफ जो है वो मूव कर रहा है। तो हम इसके अंदर क्रोलीफान का जो नया ऑयल पंप है वो इंस्टॉल करेंगे। तो इसके अंदर जो आपने वो पैकिंग है, सील है, वो आपने लाजमी लगानी है, ताकि ऑयल जो है वो बाहर लीक ना हो, ऑयल पंप का जो प्रेशर है वो बाहर लीक ना हो। अगर ये लीक होगा डैम तो तब भी जो ऑयल का प्रेशर होगा वो हेड की तरफ कम जाएगा, कनेक्टिंग रॉड को भी कम मिलेगा। तो
इसलिए इंजन सीज़ भी हो सकता है जब आप लंबे सफ़र पे जा रहे होंगे, तब भी ये जो है सीज़ होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। क्योंकि पिस्टन और वाल्व को लुब्रिकेशन ठीक से मिलेगी नहीं, तो वो ज़ाहिर-सी बात है स्पीड में जब वाल्व वर्किंग करेंगे, तो वो सीज़ होने का जो चांसेस जो है वो ज़्यादा होते हैं। जितनी ज़्यादा लुब्रिकेशन होगी, वो उतनी ही जो है वो सीज़ होने के चांसेस कम होते हैं। तो उसके बाद जो है हम क्लच बॉक्स फिट कर देंगे। तो सबसे पहले हम इसके अंदर लॉक लगाएंगे, जो इसका लॉक होता है। तो ये एक वाशल होती है इसकी, जो आउटसाइड होती है, जिसके ऊपर आउटसाइड लिखा होता है, वो इसकी आउटसाइड वो बाहर की तरफ होगी। तो इसके ऊपर एक फिर हमने नट लगा देना है। नट आपने जो है वो अच्छे तरीके से इसको टाइट कर देना है। अगर ये ज़रा सा भी ढीला होगा तो ये ठक ठक की इसके अंदर से आवाज़ आना स्टार्ट हो जाएगी। तो बाज़ औक़ात ये नट खुल भी जाता है। तो अगर ये लॉक ना हो, तो जो इसका क्लच साइड होती है वो भी टूट जाती है। ये जब उस वाइब्रेशन के साथ उसके अंदर लगता है, तो वो घिस जाती है और उस जगह से टूट भी जाता है। तो आपने इसको एहतियात के साथ बिल्कुल टाइट कर देना है। उसका जो एक लॉक होता है वो इसके अंदर आपने इसके एक फेस के अंदर आपने लाजमी बिठाना है। तो अब हम इसको चेक कर लेंगे कि उस साइड से जो है वो ऑयल ऑयल पंप की जो इसकी स्प्रॉकेट होती है वो काम कर रही है कि नहीं। अगर वो देख रहे हैं कि वो स्प्रॉकेट काम कर रही है, तो उसके बाद हम जो है इसके जो क्लच टिक्की है वो हमने लगा देनी है। 4 इसके बोल्ट होते हैं, चारों इसके हमने पेच जो हैं वो लगा देने हैं। चारों पेच आपने अच्छे तरीके से टाइट कर देना है। अगर एक भी इनमें से खुल के अगर किसी स्प्रॉकेट के अंदर वो आ गया, किसी के दरनाते में आ गया, तो ये उसको स्प्रॉकेट्स को भी डैमेज कर देगा। इसके अंदर अब जो है वो 6000 नंबर का एक बेरिंग होता है, वो हम इसके में लगाएँगे। फिर उसके बाद जो है क्लच थ्रू जिसको बोलते हैं, वो इसमें फिट कर देंगे। ये बेरिंग है, 6000 नंबर इसका, 6000 जो है वो इसका नंबर होता है। तो ये लगाने के बाद जो है इसमें क्लच थ्रू होता है, इसको क्लच थ्रू बोलते हैं, वो लगा देंगे। तो ये डॉवल नुमा जो है वो होती है, इसको भी क्लच थ्रू के साथ ही लगा देते हैं। इसको भी क्लच थ्रू ही बोलते हैं, क्योंकि ये जो है मुकम्मल सेट मिलता है, ये क्लच थ्रू ही उसको कहते हैं। इसके अंदर एक स्प्रिंग होता है छोटा सा, और डॉवल नुमा जो है वो होती है। तो उसके बाद जो है क्लच केस हम फिट करेंगे। तो इसका जो ये क्लच पुश होता है, ये आपने लाजमी चेक कर लेना है। ये ब्लॉक हुआ था, इसी वजह से जो है कनेक्टिंग रॉड जो है वो आवाज़ कर रही थी। तो अक्सर जो है वो यही ब्लॉक होने की वजह से कनेक्टिंग रॉड में ऑयल नहीं जाता, जिसकी वजह से लुब्रिकेशन जो है वो नहीं मिलती। बाहर बेरिंग को और वेट को तो लुब्रिकेशन मिल रही होती है, तो आगे जो पिस्टन की पिन होती है उसको लुब्रिकेशन नहीं मिलती, जिस वजह से इंजन जो है वो सीज हो जाता है। तो ये देख रहे हैं इसके अंदर कितना ज़्यादा कच्चा कचरा है, बिल्कुल ब्लॉक हुआ पड़ा है। तो अगर ये ब्लॉक है, तो इसका क्लच केस का जो होल होता है वो भी बिल्कुल ब्लॉक हुआ हुआ है। उसके अंदर कचरा आया है, तो इसके अंदर कचरा आया है।
इसको आपने अच्छे तरीके से जो है वो साफ़ कर लेना है। अगर ये थोड़ा सा भी बंद हुआ तो ऑयल पंप जो है वो आगे ऑयल जो है वो सप्लाई नहीं करेगा, आगे रॉड को वो ऑयल जो है वो नहीं देगा, लुब्रिकेशन नहीं होगी, पिस्टन सीज भी हो सकता है। तो जैसे कि आप देख रहे हैं इसका जो हॉल है वो भी बंद हो चुका है, वो कचरा उधर आगे कचरा आया हुआ है। तो आप किसी भी वायर की मदद से आप इसको कचरे को जो है वो बाहर की तरफ निकालेंगे। ये सारा जो है ये कचरा या तो अक्सर जो जब मैकेनिक जो है दाना रबड़ जो इसको डालते हैं अटेंशनल रॉड की जो ऊपर रबड़ लगी होती है, वो जैसे जब चेंज करते हैं तो वो या अटेंशनल रॉड को बगैर मैग्नेट प्लेट के निकाले वो बाहर निकालते हैं, तो इसका जो दाना रबड़ होता है वो उधर ही रह जाता है। तो जब नया दाना रबड़ डाल के उसको फिट कर देते हैं तो जो पुराना जो दाना रबड़ होता है वो गिरारियों के अंदर जाके तो गिरारियाँ तो उसे काट देंगी, तो ऐसे ही ऑयल के साथ घूम घूम के वो इधर ही आ जाता है। ये छोटे छोटे होल्स होते हैं जो ब्लॉक ऑयल की जो लुब्रिकेशन में काफ़ी जो है वो हेल्प करती हैं। अगर वो एक भी हॉल बंद ब्लॉक हो जाए तो ऑयल की जो लुब्रिकेशन होती है वो कम हो जाती है, जो प्रेशर होता है वो कम होता है। तो इसका क्लच केस जो है वो हम फिट कर देंगे। किक शाफ्ट को अगर आप थोड़ा सा लेफ्ट साइड को अगर मूव करेंगे तो ये क्लच केस जो है वो आराम से बैठ जाएगा। तो इसके सारे बोल्ट जो हैं वो हम लगा देंगे। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। ऐसी मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। और अगर अल्ट्रेशन के बारे में आप लोगों ने कुछ मालूमात लेनी है तो आप कमेंट बार में मैसेज कर दें तो आपको रिप्लाई मैं दे दूँगा। तो अगर जेन्युइन सेटिंग भी आप अल्टर करना चाहते हैं तो वो भी आप पूछ सकते हैं, वो भी मैं आपको बता दूँगा। कोई भी बाइक का मसला हो आप राब्ता करें, इंशाल्लाह आपको गाइड पूरे तरीके से आपको गाइड कर दूँगा इंशाल्लाह। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो आज की वीडियो यहाँ ही तक की थी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।